सो हे गाइस, ये अर्बैनिक पे मुझे कोट बहुत ज़्यादा पसंद था तो मैंने ऑर्डर कर दिया और मुझे ये रिसीव हुआ। तो मैं सोची कि अनबॉक्सिंग वीडियो आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए। तो मुझे हमेशा अच्छा लगता है हर चीज़ अर्बैनिक का, मतलब सब कुछ फैब्रिक वगैरह, बट इसका पैकिंग मतलब ये सब खुला वगैरह ऐसे आता है। तो यही थोड़ा सा मुझे पैकिंग का इशू मतलब लगा और अच्छा नहीं लगा। और मतलब कोट बहुत अच्छा है, इसमें क्वालिटी में कोई इशू नहीं है, बहुत सुंदर है। बट ये चमोड़ वमोड़ के भेजा है उन्होंने, तो वहीं थोड़ा सा पैकिंग का ध्यान दीजिए अर्बैनिक बस, वरना कोट बहुत ही खूबसूरत है, बहुत अच्छा लुक भी ला रहा है। और आप भी ट्राई करिएगा कभी आपको ऐसा कोट वगैरह पसंद हो, लॉन्ग कोट तो। और मैं जब स्टाइल करूँगी तो उसका वीडियो डालूँगी कि मैं कैसे पहन रही हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।